फ्रेंड्स, मैं हूं कृणाल। आपका स्वागत करता हूं AK47 टेक में। और आज मैं आपके लिए लाया हूं सैमसंग के ऑन नेक्स्ट का अनबॉक्सिंग। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। फ्रेंड्स, ये रहा हमारा सैमसंग का जो भी ये बॉक्स पैकेज आया है फ्लिपकार्ट की तरफ से। तो चलिए इसको अनबॉक्स कर लेते हैं हम। तो यहाँ पे पहले प्राइस लिखी है, ये रही। अगर आप देख सकते हैं तो 14,900। कुछ इसकी डीलिंग वगैरह की डिटेल्स है। चलिए इसको हम ओपन कर लेते हैं, कट कर लेते हैं इसके। इसको निकाल लेते हैं हम अभी। इसकी पैकेजिंग को इसे काट देते हैं हम। तो इसको साइड में रख देते हैं। और ये रहा हमारा फ़ोन। ये अच्छी स्टैंडर्ड पैकेजिंग में आया है। सो गाइस, ये रहा हमारा फ़ोन जो कि अच्छी पैकेजिंग में आया है। इसमें लिखा है सैमसंग गैलेक्सी ऑन नेक्स्ट। और इसके फीचर्स हमें बाहर हाईलाइट की गए हैं। 64 GB वाला वर्जन है। और इसमें 3 GB रैम, फिंगरप्रिंट सेंसर, 13 मेगापिक्सल कैमरा, आगे का 8 मेगापिक्सल का 4G LTE सपोर्ट करता है। 64 GB इनबिल्ट मेमोरी है इसमें। ड्यूल सिम प्लस SD कार्ड दोनों सपोर्ट करता है। 3300 की mAh की बैटरी है इसमें। और इसकी प्राइस हम मेक इन इंडिया लिखा है इसमें। और इसकी प्राइस हमें यहाँ पे आप देख सकते हैं 70,900 लिखी है। तो चलिए इसको अनबॉक्स कर लेते हैं हम। ओके, तो ये रहा हमारा फ़ोन जिसको मैंने ऑन तो कर लिया है। चलो इसको बाद में सेटअप कर देते हैं। पहले बॉस के कंटेंट देख लेते हैं। इसमें किक स्टार्ट गाइड दी गई है। ओके, इसको साइड में रखते हैं। एक सिम इंजेक्टर टूल दिए गए हैं। एक चार्जिंग के लिए माइक्रो USB केबल जो कि स्टैंडर्ड केबल क्वालिटी की है। ओके, और ये चार्जर दी गए हैं। इसमें इसकी रेटिंग है 5 एम्पियर, 1.55 एम्पियर का, 0.6 एम्पियर का है चार्जर, जो कि स्टैंडर्ड जो भी हर सैमसंग के मॉडल में आता है। और एक स्टैंडर्ड ईयरफोन जो कि आपको इतना मज़ा नहीं आएगा इसमें सुनने में। बाकी और कुछ नहीं दिया नहीं गया अभी। चलो हम आगे नेक्स्ट फ़ोन की ओर चलते हैं और इसको निकाल लेते हैं पहले।
ओके, तो ये रहा हमारा फ़ोन। इसको हम सेटअप कर लेते हैं पहले। ओके, ये सब अभी हम फिंगरप्रिंट को सेटअप नहीं करेंगे, ये सब हम स्किप कर लेंगे अभी तो। ओके, तो ये सेटअप हो गया है अभी। और पहले हम ओवरव्यू देख लेते हैं फ़ोन का। तो इसमें यार यहाँ पीछे EMI स्टिकर दिए गए हैं। अगर इसका और ये देखे तो साइड में हमें पावर बटन और वॉल्यूम मिल जाता है। नीचे की ओर हमें मिलता है एक चार्जिंग पोर्ट और 3.5 mm जैक। इसमें एक में हमें मेमोरी कार्ड और दूसरे में सिम कार्ड स्लॉट दिया गया है। पावर बटन, ये वॉल्यूम लॉकर। पीछे की ओर 13 मेगापिक्सल का कैमरा और साथ में फ्लैश लाइट। आगे की ओर हमें 8 मेगापिक्सल का कैमरा, यहाँ पे LED नोटिफिकेशन लाइट और ये सेंसर है। इसमें हम फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है। ओके, तो अच्छा लुक है इसका, प्रीमियम लुक है। चलो इसको हम, तो गाइस इतना ही इस वीडियो में। और आगे इसका कैमरा रिव्यू, गेम रिव्यू और कंपैरिजन रिव्यू एक Redmi Note 4 के साथ लाऊंगा। तो तब तक के लिए ये देखते रहिए। जय हिंद, गुड बाय।